my D and place them both in mine. You know you stop me dead. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल यम्मी बाय टम्मी। आज हम बनाने जा रहे हैं गेहूं की रोटी का शोरमा। बट उससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन बटन दबाना ना भूलिए। देखिए मैंने ये रोटी ली है गेहूं की, उसको सिर्फ थोड़ा सा हल्का सा गरम किया है। अब मैं उस पर लगाऊंगी मायोनीज, साथ ही में मैं इसमें डालूंगी थोड़ी सी शेजवान चटनी, कांदे की स्लाइस है ये रखूंगी मैं पहले इसमें। ये देखिए कांदे के स्लाइस है ये मैं रखूंगी इस पे, और साथ ही में मैं ककड़ी भी इस पे रख दूंगी। ये देखिए ये चिकन कटलेट है, इसकी रेसिपी मैं पहले अपने बर्गर चिकन कटलेट में मैं बता चुकी हूँ। वही मैं लूँगी, वही इसके ऊपर थोड़ा सा ऐसा तोड़ के इसके ऊपर मैं रख दूँगी। ये देखिए मैंने चिकन कटलेट इसके ऊपर रख दिया है। अब मैं इस पर थोड़ा सा केचप डाल दूँगी। थोड़ा थोड़ा हम मायोनीज भी इसके ऊपर डाल देंगे। ये मेरे पास चीज़ स्लाइस थी, ये भी मैं इसके ऊपर रख दूँगी। ये देखिए पत्ता गोभी है, ये भी मैं इसके ऊपर डालूँगी थोड़ा। और इसे इस तरह से मैं पहले इस तरफ फोल्ड करूँगी और फिर इसे इस साइड फोल्ड करके इसे मैं टिश्यू से, ये देखिए टिश्यू से इस तरह मैं इसको फोल्ड कर दूँगी। तैयार हो गया है, ये देखिए तैयार हो गया है मेरी गेहूं की रोटी का शोरमा। इसे ट्राई करना और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, लाइक करना ना भूलें।